हेलो एवरीवन, सो वेलकम एवरीवन। सो इन लास्ट लेक्चर वी हैव स्टडीड अबाउट द व्हीटस्टोन नेटवर्क एंड व्हीटस्टोन मीटर ब्रिज ऑफ चैप्टर करंट इलेक्ट्रिसिटी, राइट। सो टुडे वी आर गोइंग टू कंप्लीट द अनदर कंसेप्ट ऑफ करंट इलेक्ट्रिसिटी, दैट इज पोटेंशियो मीटर एंड इट्स एप्लीकेशन और इट्स यूजेस। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट डू यू मीन बाय पोटेंशियो मीटर? वी शुड नो दैट। सो पोटेंशियो मीटर is a device used to measure potential difference or EMF between of given cell. So potentiometer is a device used to measure potential difference or EMF of given cell. For example, जैसे कि हम देखते हैं हमारे पास different type के cells available हैं। For example, अगर हमने pencil cell लिया, तो फिर हम देखते हैं that उसके ऊपर कितना लिखा रहता है 1.5 volts, या तो हम battery देखते हैं 5 volt की या तो 12 volt की। तो ये जो measurement ले रहे हैं बैटरी डिजाइन करने के बाद, ये जो मेजरमेंट कर रहे हैं, इट इज मेजर्ड बाय यूजिंग पोटेंशियोमीटर और वोल्टमीटर। तो दीज आर द टू डिवाइस विच इज यूज टू कैलकुलेट द पोटेंशियल डिफरेंस और ईएमएफ ऑफ गिवन सेल, राइट। बट इन वोल्टमीटर देयर इज वन इशू, वोल्टमीटर गिवन द अप्रोक्सीमेट वैल्यू, which value? Approximate value. Voltmeter gives approximate value. It is not capable of giving the accurate value. That's why we prefer in industries or in laboratories potentiometer at the place of voltmeter to find the potential difference. Why? Because voltmeter measures the approximate value of potential difference and potentiometer will give us the accurate value of potential difference. So let us start further with the principle of potentiometer. So I think potentiometer use and why it is used at the place of voltmeter is clear to everyone. So let us start with the principle of potentiometer. The principle of potentiometer is very clear. Principle of potentiometer is very clear as crystal. If I take two wires, this is my one wire of length L, L1, and this is my another wire of length L2, right? I have connected one battery or one cell across this wire, and here also I have connected one cell across this wire. So this is positive terminal, this is negative terminal, So say this is point A, this is point B, this is point C, this is point D. We can see here point A is connected to positive terminal, so this is at higher potential. This we have studied in earlier class also. C is at higher potential. And D is at lower potential. Why lower potential? Because it is connected to negative terminal. So if you want to find, the potential between AB, that is VAB, so we can say that, VAB is directly proportional to the length of AB. So that is L1. So here the potential across wire AB is directly proportional to the length of the wire AB. Similarly here, potential across wire CD
is directly proportional to the length of the wire field, that is L2. That is L2. So by comparing AB wire and CD wire, we can clearly say that the length L2 is greater than length L1. That's why voltage across CD is greater than voltage across AB. Right? It is clearly said that in potentiometer principle, it is clearly said that if we increase the length of the wire, then the potential across that wire will also increase. So here we can see here is a proportionality sign. So to remove this proportionality sign, we can write V C D is equal to K into L. L 2. What we can write, VCD is equal to K into L2. Now here, what is the, where K is constant, so K ka formula kya ban jayega, VCD upon L2, where K is said to be potential gradient. K is said to be potential gradient. So potential gradient is simply defined as voltage per unit length. Clear? Potential gradient is defined as voltage per unit length. So this is the principle of potentiometer. So from the principle of potentiometer, what we have got? We have got that principle of potentiometer. As we increase the length of the wire, then the potential across that wire will also increase. To remove that proportionality sign, then we will take one constant. And that constant is K. And the formula of that K is V by L, that is potential per unit length. And that K is said to be potential gradient. Okay? This is the principle of potentiometer. So let's move to the another topic, that is application of potentiometer. So potentiometer is clear to everyone. The principle of potentiometer is clear to everyone. Let's move to the another topic, that is application of potentiometer. What is another topic? First topic. Application of potentiometer has two parts. So first part is to compare EMF of two cells. What is the first topic in application? To compare EMF of two cells. First, we have to see what is the actual design or actual experimental system of potentiometer is shown. सबसे पहले हमें क्या देखना है कि एक्चुअल में जो हम एक्सपेरिमेंट करते हैं कॉलेजेस में या फैक्ट्रीज में, तो उसमें पोटेंशियोमीटर दिखता कैसे वो देखते हैं। सबसे पहले हमें याद रखना, जब हमने व्हीटस्टोन मीटर ब्रिज किया था तो उसमें एक वायर था, उसका लेंथ कितना था, 1 मीटर। सिमिलरली पोटेंशियोमीटर में भी एक वायर होती है जिसका लेंथ होता है 4 मीटर, जिसको हम डिवाइड करते हैं यहाँ पर 1 मीटर, फिर यहाँ पर एक कॉपर स्ट्रिप लगाई जाती है, फिर यहाँ पर ऑफिस 1 मीटर, दिस इज माय कॉपर स्ट्रिप। फिर यहाँ पर ऑफिस एक कॉपर स्ट्रिप लगाई जाती है, यहाँ पर ऑफिस से 1 मीटर, तो 1 मीटर प्लस 1 मीटर कितना हुआ, 3 मीटर। यहाँ पर एक और कॉपर स्ट्रिप है, this is my another 1 meter. Clear? This is the potentiometer wire of 4 meter. So, अगर आपको पूछा in experiment और in practical, what is the length of potentiometer wire? आपको कितना लिखना है? 4 meter. Clear है? तो ये हो गया अपना potentiometer wire की बात। और ये क्या है हमारे? This is my copper strip. This is not wire. This is my copper strip. इसको हम क्या करें? Wire कनेक्ट करते हैं। क्या कर रहे हैं? वायर कनेक्ट कर। क्लियर है? क्लियर है। अगर मैंने इसको 0 सेंटीमीटर मान लिया तो ये हो जाएगा 100 सेंटीमीटर। अगर ये 100 है तो ये कितना हो जाएगा? 100 सेंटीमीटर। तो ये कितना हो जाएगा? 200 सेंटीमीटर। ये 200 सेंटीमीटर है, ये भी कितना हो जाएगा? 200 सेंटीमीटर, क्योंकि सेम पॉइंट पे लाएगा। ये हो जाएगा 300 सेंटीमीटर, ये हो जाएगा ये 300 सेंटीमीटर, और ये हो जाएगा 100 सेंटीमीटर। तो दिस इज हाउ द पोटेंशियोमीटर वायर इज शोन, राइट?
चलो आगे बढ़ते हैं। तो हमने पोटेंशियोमीटर वायर देखते करके वो देख लिया, अब हम इसकी वर्किंग के बारे में पढ़ेंगे। टॉक अबाउट द वर्किंग ऑफ पोटेंशियोमीटर टू कैलकुलेट द ईएमएफ ऑफ टू सेल। तो सबसे पहले हमने वायर के बारे में बात करी, ऐसी डिजाइन कर दी है वो। उसके बाद यहां पर एक बैटरी लगाई है, क्या लगाई होती है यहां पर एक बैटरी, जिसको मैं पॉइंट ए दे दूंगा, इसको पॉइंट बी दे दूंगा। तो हमारा जो वायर है उसका स्टार्टिंग पॉइंट ए एंड एंडिंग पॉइंट इज बी। यहां पर मैं लगाऊंगा नेगेटिव टर्मिनल और यहां पर लगाऊंगा मैं पॉजिटिव टर्मिनल। क्या लगाऊंगा? पॉजिटिव टर्मिनल। तो हमारा जो पॉइंट बी है इज माय लोअर पोटेंशियल, बिकॉज इट इज कनेक्टेड टू नेगेटिव टर्मिनल। और जो पॉइंट ए है इसको मैं कनेक्ट कर दूंगा पॉजिटिव से, जिसमें पॉजिटिव जिसमें नेगेटिव। तो ये जो सेल लिया है मान लेते इसका ईएमएफ है कैपिटल ई, कितना इसका ईएमएफ कैपिटल ई। चलो तो ये तो हमारा नॉर्मल सेटअप हो गया इसका पोटेंशियोमीटर। मान लें यहां पर मैंने की भी लगा दी, क्या लगा दी? की लगा दी, क्यों? स्विच ऑन ऑफ करने के लिए। तो ये हो गया मेरा की, की बराबर, ये हो गया मेरा पॉजिटिव टर्मिनल, ये हो गया मेरा नेगेटिव टर्मिनल, ये है मेरा हायर पोटेंशियल, हायर पोटेंशियल। अब हमारा ये क्या है टॉपिक, टू कंपेयर ईएमएफ ऑफ टू सेल, टू कंपेयर ईएमएफ ऑफ टू सेल। तो हमें क्या करना है, अभी जो हमें सेल को कंपेयर करना है उनको ड्रॉ करना है। चलो ड्रॉ करते हैं। मान लीजिए ये मेरा फर्स्ट सेल हो गया और ये मेरा सेकंड सेल, दोनों का पॉजिटिव टर्मिनल, दोनों का पॉजिटिव टर्मिनल किससे कनेक्ट होगा? पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ पोटेंशियोमीटर वायर। किससे कनेक्ट होगा? पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ पोटेंशियोमीटर वायर से। दोनों का पॉजिटिव टर्मिनल किससे कनेक्ट होगा? पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ पोटेंशियोमीटर वायर, मतलब पॉइंट ए से। ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, मान लेते इसका ईएमएफ है ई वन, इसका ईएमएफ है ई टू। हाँ या नहीं? इसका ईएमएफ है ई वन, इसका ईएमएफ है ई टू। अब आगे यहां पर हम लगाएंगे दो की, यहां पर की के वन, यहां पर की के टू। और यहां पर हम लोग क्या कर देंगे, इनका जो नेगेटिव टर्मिनल आ रहा है, क्या आ रहा है? नेगेटिव टर्मिनल, इसको एक वायर से कनेक्ट करेंगे और यहां पर एक गैलोनोमीटर कनेक्ट करेंगे। क्या कर देंगे? गैलोनोमीटर। और इस गैलोनोमीटर से क्या करेंगे हम लोग, जॉकी जैसे हमने कल किया राइट। तो ये हो गया मेरा गैलोनोमीटर और उसके बाद जॉकी। तो दिस इज माय सेटअप फॉर, दिस इज माय सेटअप फॉर पोटेंशियोमीटर टू कंपेयर स्टोन टू कंपेयर ईएमएफ ऑफ टू सेल। अब वर्किंग देखते हैं। सबसे पहला केस क्या रहेगा? केस वन, ये जो की है इसको क्लोज कर देंगे, क्लोज मतलब ऑन कर देंगे। तो की के ए क्लोज मतलब करंट चालू हो जाएगा, पॉजिटिव टर्मिनल से मूव होना बराबर। अब यहां पर देखो, यहां पर मैं इसको की के वन दे दूंगा, इसको की के टू दे दूंगा। अब मैं एक टाइम पे सिर्फ एक ही की को ऑन कर ऑफ क्लोज करूंगा, तो के वन इज क्लोज एंड के टू इज ओपन। मतलब पहले केस में ये ओपन है और ये क्लोज है, क्लोज कैसे करते हैं डॉट से, ये भी क्लोज है। तो केस केवल में इसमें क्या होगा? अब करंट ऐसे आया, यहां से करंट कहीं निकला पॉजिटिव हो गया था, यहां पर गया आया, यहां पर करंट कितना रहेगा? आया। यहां से कहां जाएगा? यहां पर जाएगा और यहां पर जाएगा। कुछ करंट कहां पर जाएगा? ईएमएफ में जाएगा, कुछ करंट यहां पर, क्योंकि ये क्या मेरा जंक्शन है, जितना जंक्शन, क्योंकि हमने पढ़ा था जंक्शन पे करंट क्या होता है डिवाइड। मान लेते हैं यहां पर करंट जा रहा है आई वन, यहां पर करंट जा रहा है। अब देखो यहां पर ये भी करंट आएगा, ये जो आई वन है वो कहां जाएगा? यहां जाएगा, यहां जाएगा, ऊपर जाएगा, क्यों? क्योंकि ये तो ओपन है ना, ये ओपन है, इसमें कोई करंट जाने के चांसेस नहीं है, कोई करंट जाने के चांसेस नहीं है बराबर। तो ये करंट आई वन जो यहां से जा रहा था, आ जाएगा पूरा का पूरा ऊपर जाएगा। वो पांचवा किससे? ई वन से, ये क्लोज था, यहां से कोई करंट नहीं आ रहा, तो यहां पर करंट आया आई वन, आई वन से कहा जाएगा गैलोमीटर, तो गैलोमीटर में करंट आया। और सर्किट एकदम कंप्लीट नहीं है,
सर्किट अभी तक कंप्लीट नहीं है, और हमें पता है जब तक सर्किट कंप्लीट नहीं होगा तब तक करंट फ्लो नहीं होगा। तो हमें करना क्या है, इस जॉकी को अलग अलग पोजीशन पे टच करके देखना है, अलग अलग पोजीशन पे टच करने देखना है। कब तक टच करना है, जब तक गैल्वेनोमीटर में करंट कितना नहीं हो जाता, जीरो। जैसे हमने विट्सोन ने किया था, जो जॉकी था उसको अलग अलग जगह पे क्या कर रहे थे हम लोग, टच करके देख रहे थे। सिमिलरली यहाँ पर भी हमें करना क्या है, जो हमारा गैल्वेनोमीटर का जॉकी है वो अलग अलग जगह पे क्या करना है, हमें टच करना है। कब तक टच करना है, जब तक मुझे गैल्वेनोमीटर में करंट कितना ना दिखे, जीरो ना दिखे। कितना ना दिखे, जीरो ना दिखे। क्लियर है? तो यहाँ पर क्या किया मैंने, मान लो मैंने यहाँ पर टच किया, टच करते करते गया यहाँ पर, मैंने टच कर दिया और यहाँ पर मुझे मिल गया अनदर पॉइंट से पॉइंट डी। यहाँ पर मुझे आई जी कितना मिला, नल पॉइंट मिल गया। मिल गया नल पॉइंट, नल पॉइंट मतलब करंट थ्रू गैल्वेनोमीटर, करंट थ्रू जी इज जीरो, करंट थ्रू जी इज जीरो। मान लेते हैं अभी कि जो लेंथ है वायर का ए टू डी, ए टू डी मतलब कितना लेंथ, सॉरी यहां से नहीं, यहां से कैलकुलेट करेंगे कितना लेंथ, इसको मैंने मान लिया L1। क्या मान लिया, L1। तो मैंने आपको पहली बार प्रिंसिपल ऑफ पोटेंशियोमीटर क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, EMF इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ, मतलब जो EMF E1 है विल बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू L1। तो क्या लिखूंगा मैं, E1 इज प्रोपोर्शनल टू L1। हमें पता है E1 प्रोपोर्शनल टू L1 का क्या जाएगा, KL। क्लियर है? दिस इज माय इक्वेशन नंबर 1। सिमिलरली हम सेकंड केस में क्या करेंगे, केस टू में क्या करेंगे, के तो क्लोज ही रहेगा, के क्या रहेगा मेरा, क्लोज ही रहेगा। अब के वन को करता हूं ओपन, मतलब के वन से कोई, ई वन से कोई करंट नहीं जाएगा, और के टू को करता हूं क्लोज, के टू करता हूं क्लोज। तो अभी कंडीशन क्या बन गया मेरा, ये ओपन है और ये क्लोज है। तो अभी ये जो करंट है I1 वो पहले ऊपर जा रहा था ना, पहले कहा जा रहा था ऊपर जा रहा था, अब ये जो करंट है वो कहा जाएगा नीचे जाएगा, गाड़ी के ऊपर यहां पर कोई करंट नहीं जाएगा क्योंकि ये सर्किट क्या है, ओपन है। तो ये अभी I1 कहां गया, अभी हमारे सर्किट में I1 कहां गया, हमारे सर्किट में। यहाँ पर आया, यहाँ पर आया गैल्वेनोमीटर टच किया, अब हमें क्या करना है, सिमिलरली ऑफिस में कंसेप्ट करना है। कौन सा कंसेप्ट, हर जगह पे टच करके देखना है कि उसका वैल्यू जीरो कहाँ पर आ रहा है, किसका, करंट टू गैल्वेनोमीटर। तो मान लो सेकंड केस में मुझे मिला करंट टू गैल्वेनोमीटर जीरो है दिस पॉइंट, इसको बोलते हो पॉइंट ई, क्या बोलते हो पॉइंट ई, पॉइंट ई पे मुझे मिला करंट टू गैल्वेनोमीटर इज जीरो, बराबर। तो अभी करंट तो लेंथ कितना हो जाएगा, ये लेंथ हो जाएगा, यहां से लेंगे ये लेंथ हो जाएगा, हाँ या नहीं, मान लेते हैं ये लेंथ है L2 फॉर E2, ये लेंथ है L2 फॉर E2। तो क्या हो जाएगा, ये क्योंकि ये E2 इज प्रपोर्शनल टू L2, तो E2 क्या बन जाएगा, KL2, बराबर, E2 इज इक्वल टू KL2। दिस इज माय इक्वेशन नंबर 2। अब कंपेयर करना है राइट, EMF ऑफ सेल को क्या करेंगे, डिवाइड इक्वेशन 1/2, क्या हो जाएगा, E1 upon E2 इज इक्वल टू KL1 upon KL2। KK got cancel, बचा क्या हमारे पास, E1 upon E2 is equal to L1 upon L2। दिस इज द EMF comparison of two cells। दिस इज द मेथड फ्रॉम विच यू कैन कंपेयर द EMF ऑफ टू सेल्स। तो यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं है, चलो अब बढ़ते सेकेंड एप्लीकेशन पे, लेट्स मूव ऑन टू सेकेंड एप्लीकेशन।
Second application is to find internal resistance of cell. अभी इंटरनल रेजिस्टेंस क्या होता है, सबसे पहले वो जान लेते हैं. इंटरनल रेजिस्टेंस मतलब हर एक ऑब्जेक्ट का या हर एक इक्विपमेंट का अपना एक रेजिस्टेंस होता है, अपना एक इंटरनल रेजिस्टेंस है. मान लो ये मैंने कंडक्टर लिया, कोई भी कंडक्टर है, और यहाँ पर क्या हो रहा है, मैंने कोई रेजिस्टेंस लगाया नहीं है और इसको मैंने कनेक्ट कर दिया बैटरी सेल से. यहाँ पर क्या कनेक्ट कर दिया मैंने इसको सेल, ये मेरा कंडक्टर है, क्या है मेरा कंडक्टर. अब यहाँ पर रेजिस्टेंस लगाया क्या बिल्कुल नहीं, पर ऐसा नहीं कि मैंने रेजिस्टेंस लगाया नहीं है तो कोई रेजिस्टेंस नहीं होगा. ये जो कंडक्टर है इसका खुद का अपना क्या होगा, रेजिस्टेंस होगा. क्योंकि अपने को पता है कंडक्टर में कैसे होते हैं मॉलिक्यूल, इलेक्ट्रॉन रैंडम मोशन में होते हैं. इलेक्ट्रॉन कैसे होते हैं, रैंडम मोशन में होते हैं. तो रैंडम मोशन में जब तक वो रैंडम मोशन से एक लाइन में अलाइन नहीं होते, एक लाइन में अलाइन नहीं होते, तब तक करंट होने वाला है क्या, नहीं होने वाला. हमें पता है कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन कैसे होते हैं, रैंडम मोशन में होते हैं. इलेक्ट्रॉन कैसे होते हैं, रैंडम मोशन में होते हैं, बराबर. तो जब तक जो इलेक्ट्रॉन है वो अलाइन नहीं हो जाते तब तक करंट होने वाला है. तो कुछ तो वोल्टेज क्या होगा, खर्च होगा. कुछ तो यहां से जो हम ईएमएफ दे रहे हैं उस ईएमएफ में से कुछ तो ईएमएफ खर्च होगा, क्या करने के लिए, रैंडम मोशन में से अलाइन मोशन में लाने के लिए. आया हाया है कुछ तो ईएमएफ. मान लो ये 5 वोल्ट है, तो मान लो 5 वोल्ट में से 1 वोल्ट गया इस इलेक्ट्रॉन को लाइन में अरेंज करने में. मतलब अभी तक करंट फ्लो हुआ है क्या, नहीं. करंट फ्लो कब होगा, जब इलेक्ट्रॉन फ्लो होना चालू करेंगे. अभी तक इलेक्ट्रॉन फ्लो स्टार्ट नहीं हुआ है. तो कुछ तो ईएमएफ क्या होगा, मैं मान लो ये 1 वोल्ट इज यूज टू अलाइन द इलेक्ट्रॉन इन प्रॉपर डायरेक्शन फ्रॉम रैंडम मोशन टू अलाइनमेंट मोशन. तो जो जो वोल्टेज क्या हो रहा है, खर्च हो रहा है क्या करने के लिए, क्या करने के लिए, इलेक्ट्रॉन को अलाइन करने के लिए, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, वोल्टेज ड्रॉप. मतलब अभी अपने को जो करंट मिलेगा वो किसके हिसाब से मिलेगा, 4 वोल्ट के हिसाब से मिलेगा. किसके हिसाब से मिलेगा, 4 वोल्ट के हिसाब से. क्यों, हमने दिया था 5 वोल्ट, हमने दिया कितना था 5 वोल्ट, पर 1 वोल्ट की तरफ खर्च हो गया अलाइन द इलेक्ट्रॉन इन प्रॉपर डायरेक्शन. तो बचा कितना मेरे पास, 4 वोल्ट. जो भी करंट आएगा इस सर्किट में किसके वजह से आएगा, 4 वोल्ट की वजह से आएगा, बराबर. ये जो पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है, ये जो पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है ये किसके वजह से हो रहा है, इंटरनल रेजिस्टेंस की वजह से हो रहा है, इंटरनल रेजिस्टेंस. तो हर एक ऑब्जेक्ट का अपना क्या होता है, इंटरनल रेजिस्टेंस होता है, भले ही हम उस सर्किट पर रेजिस्टेंस लगाए या ना लगाए. तो अगर मैं इसकी बात करूं तो इसके इसमें जो करंट है या जो वोल्टेज है इस पॉइंट के अराउंड से पॉइंट ए से पॉइंट बी, तो पोटेंशियल एट ए बी कितना होना चाहिए था, पोटेंशियल है डेली कितना मिल रहा है, 4 वोल्ट, बराबर ना. 4 वोल्ट की वजह से करंट पास हो रहा है, 4 वोल्ट की वजह से क्या पास हो रहा है, करंट पास हो रहा है. तो पोटेंशियल है डेली कितना मिल रहा है, 4 वोल्ट, पर मैंने सप्लाई कितना क्या है, 5 वोल्ट. मेरा ई का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, वी प्लस वी नॉट, वेयर वी नॉट इज पोटेंशियल ड्रॉप. क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है. और इस पोटेंशियल ड्रॉप का ही फॉर्मूला होता है V not is equal to I into small r, where small r is internal resistance. तो अगर मुझे E का फॉर्मूला लिखना है तो E क्या बन जाएगा, V plus V not है, बराबर. E का फॉर्मूला क्या है, V plus V not. तो V क्या फॉर्मूला क्या होता है, IR, I into capital R plus V not क्या है, I into small r. तो E का फॉर्मूला बन जाता है I into small r. अगर मैंने यहाँ पर कोई रेजिस्टेंस लगा दिया, क्या लगा दिया, कोई रेजिस्टेंस लगा दिया, तो ये बन जाएगा मेरा कैपिटल आर, ये क्या बन जाएगा मेरा कैपिटल आर, ठीक है. तो ये है मेरा ईएमएफ का एक नया इक्वेशन जो आपको इलेक्ट्रिकल में सिखाया गया है. तो लेट अस गो टू द ईएमएफ ऑफ सेल और टू फाइंड द इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ सेल यूजिंग पोटेंशियो.
सबसे पहले क्या बनाना पड़ेगा, पोटेंशियोमीटर वायर बनाना पड़ेगा सेम बनाने के लिए जैसे पहले बनाया था, 1 मीटर कॉपर स्ट्रिप, 2 मीटर वापिस से कॉपर स्ट्रिप, 3 मीटर कॉपर स्ट्रिप, 4 मीटर ये हो गया अपना पोटेंशियोमीटर वायर। इस पॉइंट का नाम था पॉइंट ए, इस पॉइंट का नाम था पॉइंट बी। पॉइंट ए किससे कनेक्टेड था, पॉइंट ए कनेक्टेड था पॉजिटिव टर्मिनल। पॉइंट बी किससे कनेक्टेड है, पॉइंट बी कनेक्टेड है नेगेटिव टर्मिनल। बराबर, ये तो अब तक का सेम ही है, ये पॉजिटिव टर्मिनल है, ये नेगेटिव टर्मिनल, ये हायर पोटेंशियल, ये लोअर पोटेंशियल। बराबर, वहां पर क्या लगाए थे, 2 सेल लगाए थे, यहां पर एक ही सेल लगाए थे, यहां पर क्या लगाएंगे, एक ही सेल लगाएंगे। इसका हमें ईएमएफ कैलकुलेट करना है। तो सेल को देखो हम ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे विद इंटरनल रेजिस्टेंस, ये पूरा का पूरा मेरा क्या है, सेल है। तो अगर आपको कभी बोला गया, हम नॉर्मल सेल देखने का भी वैसे ही दिखाते हैं, पर अगर आपको बोला गया शो द सेल विद इट्स इंटरनल रेजिस्टेंस, हम कैसे बताएंगे, कैसे बताएंगे, ये पूरा का पूरा क्या है, सेल विद इट्स इंटरनल रेजिस्टेंस। तो मान लेते हैं इसका ईएमएफ है E1 और इसमें इसका इंटरसेक्शन क्या होता है, स्मॉल आर। बराबर, इसके अगेंस्ट में क्या कर दूंगा, एक रेजिस्टेंस बॉक्स लगा दूंगा। रेजिस्टेंस बॉक्स क्या होता है, हमने कल भी बात की थी, और यहां पर की K1, यहां पर की K2, और यहां से क्या कनेक्ट कर देंगे हम लोग, जैसे पहले क्या था, चौकी कनेक्ट किया था गैल्वेनोमीटर के साथ, गैल्वेनोमीटर हो गया और ये चौकी हो गया। तो ये हो गया मेरा इंटरनल रेजिस्टेंस का डिजाइन। कुछ अलग नहीं किया है, सिर्फ क्या किया है मैंने, क्या किया है, कुछ भी नहीं किया है, यहां पर पहले इग्नू था ना, इग्नू जल्दी बाहर लगा दिया, बस जैसे पहले किया था, यहां पर की लगा देता हूं, की के केस वन, केस क्या बोला मैंने, केस वन पहले क्या पढ़ा था, के इज क्लोज, के इज क्लोज, के वन इज क्लोज, A1 is closed and A2 is open. तो देखो होगा क्या, करंट यहां पर आया, यहां से करंट निकला I, फिर यहां पर गया, यहां पर डिवाइड हुआ करंट I1 I2। बराबर, अब देखो ये मेरा ओपन है, तो यहां पर कोई करंट नहीं जाएगा, तो I1 कहां जा रहा है, I1 कहां जा रहा है, I1 जा रहा है अपना ईएमएफ में, I1 कहां जा रहा है हमारा, ईएमएफ ऑफ सेल में से। बराबर, I1 यहां पर आया, यहां पर मैंने यहां पर कहा गया 11 मीटर में, अब मुझे ऑफिस क्या करना है, वही कंसेप्ट अलग अलग पॉइंट पे टच करो, तब तक जब तक हमें 11 मीटर में करंट कितना नहीं मिल जाता, 0 नहीं मिल जाता। तो हमें नल पॉइंट कंडीशन मान लो इस पॉइंट पे मिल गया, नल पॉइंट कंडीशन क्या मिल गया, इस पॉइंट पे मिल गया, तो बोलता पॉइंट डी, क्या बोल दिया मैंने, पॉइंट डी। तो यहां पर देखो बड़ा क्या है, पहले क्या बोलता है पोटेंशियोमीटर, क्या बोलता है पोटेंशियोमीटर प्रिंसिपल, E1 इज डायरेक्टली, इसका लेंथ कितना मानता हूं हम लोग, यहां से लेके यहां तक, L1 मान लो, लेंथ कितना मान लो, L1, तो क्या हो जाएगा, E1 इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू L1। हमें पता है E1 इज इक्वल टू K L1, इक्वेशन नंबर 1, इक्वेशन नंबर 1। बराबर, क्या हो गया ये मेरा इक्वेशन नंबर 1। आगे आगे अगर मैं K2 K1 तो क्लोज ही रहेगा, K1 क्लोज ही रहेगा, K1 भी क्लोज है अभी, और K2 भी क्लोज है, मतलब अभी करंट जो है वो K1 में भी जाएगा और K2 में भी जाएगा, K1 में भी जाएगा और K2 में भी जाएगा, मतलब इसको भी क्या कर दिया मैंने अभी, क्लोज कर दिया। तो यहां पर जो I1 आ रहा था वो यहां पर क्या हो रहा है, अभी डिवाइड हो रहा है, क्या हो रहा है, डिवाइड हो रहा है, इसको मैं बोलता हूं I3, क्या बोलता है इसको, I3। तो ये बन जाएगा I1 माइनस I3, क्या बन जाएगा ये, I1 माइनस I3। तो अभी करंट ईएमएफ से भी जा रहा है और बॉक्स में से भी जा रहा है, रेजिस्टेंस बॉक्स में से भी जा रहा है,
क्या करना है वापस से गैल्वेनोमीटर में आया दोनों मिलके करंट यहाँ से और यहाँ से करंट आया दोनों मिलके कहाँ गए वापस क्या बन गए आई वन बन गए बराबर ना क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा था आई वन डिवाइड हो रहा था और यहाँ पर दोनों मिलकर क्या बन गया आई वन तब तक टच करना है इसको जब तक गैल्वेनोमीटर में करंट कितना नहीं आया था तो मान लो मैंने यहाँ पर इसको टच किया तो ये हो गया मेरा करंट जीरो तो इस पॉइंट पे मान लो से ई जब मैं दोनों क्लोज करता हूँ जब मैं दोनों क्लोज करता हूँ कौन सा पी वन और पी टू मान लो मुझे यहाँ पर लगभग मिल रहा है और यहाँ से जो लेंथ रहेगा उसको मान लेते तो उसको हम लोग एल टू क्या मान लेते एल टू अब देखो यहाँ पर करंट कितना होगा जीरो यहाँ पर करंट कौन सा आ रहा था आई वन करंट कौन सा आ रहा था आई वन मतलब आई वन पूरा जीरो हो गया जब मुझे नल पॉइंट मिला आई वन पूरा क्या हो गया जीरो हो गया हाँ या नहीं नल पॉइंट पे क्या होता है हमारा जो करंट इसमें से जाते हैं वो क्या हो जाते हैं जीरो मतलब यहाँ पर जो करंट डिवाइड होने वाला था करंट डिवाइड नहीं होता यहाँ पर पूरा करंट जीरो हो गया नल पॉइंट पे आई पूरा का पूरा हमारा सिंपल कहा जाएगा पोटेंशियो मीटर में जाएगा कहा जाएगा हमारा आई सी पर थी पोटेंशियो मीटर में जाएगा तो होगा क्या देखो तो यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे इसमें वोल्टेज ईएमएफ ही लिखेंगे क्या लिखेंगे वोल्टेज क्यों वोल्टेज क्योंकि इसके वजह से क्या हो रहा है पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है क्या हो रहा है रेजिस्टेंस की वजह से पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है जब सिर्फ ईएमएफ था तो ईवन लिया था जब सिर्फ क्या था ईएमएफ था तो ईवन लिया था बराबर अभी ईएमएफ भी है और रेजिस्टेंस भी है तो पोटेंशियल ड्रॉप होने वाला है पोटेंशियल ड्रॉप होने वाला है क्या लिया ईवन की जगह बी लिया दैट इज पोटेंशियल पर वोल्टेज लिखूंगा मैं के इंटू एल टू डिवाइड करो पहले जैसा अभी क्या करो डिवाइड करो क्या बन जाएगा ये ई वन अपॉन बी वन इज इक्वल टू के एल वन अपॉन के एल टू के कैंसिल के कैंसिल अब मैंने आपको ई वन का फॉर्मूला बताया था इससे पहले मैंने क्या बताया ई का फॉर्मूला बताया था क्या था आई आर प्लस I into small r is equal to I into r plus r और ये कौन सा तो पता ही है हमें I r put कर दो यहाँ पर even की जगह क्या आएगा I into r plus r upon V1 की जगह I r is equal to L1 by L2 I get cancel बचा क्या मेरे पास R plus r upon कैपिटल आर अपॉन कैपिटल आर इज इक्वल टू एल वन बाय एल टू इज इक्वल टू एल वन बाय एल टू बराबर जब इसको अरेंज करेंगे हमें क्या चाहिए इंटरनल रेजिस्टेंस चाहिए हमें क्या चाहिए इंटरनल रेजिस्टेंस तो जब हम इसको अरेंज करेंगे क्या करेंगे अरेंज तो ये कुछ ऐसा दिखेगा कैसे दिखेगा आर इज इक्वल टू कैपिटल आर इंटू एल वन बाय एल टू माइनस क्या करेंगे आर को कॉमन लेंगे यहाँ पर क्या बचा वन प्लस आर क्या बचेगा यहाँ पर आर इंटू वन प्लस आर बराबर सॉरी वन बाय आर इंटू वन प्लस आर स्मॉल इज इक्वल टू एल वन बाय एल टू इसको सॉल्व करेंगे तो मिलेगा आर इज इक्वल टू कैपिटल आर इंटू एल वन बाय एल टू माइनस This is the formula of internal resistance. Okay, तो आज के लिए बस इतना ही अगले लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि गैल्वेनोमीटर क्या होता है